दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि सबसे बड़ा जंगल कौन सा है तो आपका जवाब अमेजन रेन फॉरेस्ट ही होगा। पर क्या आपको पता है कांगो जंगल भी एक ऐसा जंगल है। ये जंगल मध्य अफ्रीका में मौजूद है और इसका ज्यादातर हिस्सा कांगो देश में फैला हुआ है। इस जंगल में बहुत सारे खतरनाक जीव जंतु और कुछ ऐसे पेड़ भी है जो चलते हैं, सच में चलते हैं। इन पेड़ों की चलने की स्पीड काफी ज्यादा स्लो होती है। ये पेड़ उस दिशा में आगे बढ़ते हैं जहाँ सूरज की रोशनी पड़ी होती है।